السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار وسيد الأبرار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ذاقت حيلتي أدركني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ تعالیٰ کا بھی انتہا فضل کے حسین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور پیدا ہونے کا فخر عنایت فرمایا. الحمدللہ یہ فخر اشکی انبیاء نکلا، مزید کرم ہوا کہ قرآن جیسی نعمت سے وابستہ فرمایا، اولیاء اللہ کے دامن سے وابستہ فرمایا اور تجدید ایمان کے لیے ہمیں جمع فرمایا. انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ کی مدد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے فیضان سے، اولیاء اللہ کی ولایت کے فیضان سے دین سیریز کو کنٹینیو کرتے ہیں. دین سیریز میں ہم آج سمجھنے کی کوشش کریں کہ قلب کی پاکی اور ناپاکی کیا ہے. انشاءاللہ مسند ابن احمد اور مشکات شریف کی حدیث ہے، جس کے راوی حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کے جسم میں خون کا، انسان کے جسم میں گوشت کا ایک ٹکڑا ہے، اگر وہ درست ہو جائے تو سارا جسم درست ہو جاتا ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے. اور یاد رکھو کہ وہ قلب ہے. تو انسان کے جسم میں جو قلب ہے، اگر وہ درست ہے تو انسان کا سارا جسم درست رہتا ہے، اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے. قلب کا تعلق جسم سے بھی ہے، روح سے بھی ہے، ایک میڈیٹر ہے. اگر قلب ٹھیک ہے تو جسم بھی ٹھیک ہے، یعنی کہ جسم سے ظاہر ہونے والے اعمال درست رہیں گے اور اس سے روح بھی ہماری پاک رہے گی. آج جو ہے نا، جس طرح زندگی کا ظاہر اور باطن ہوتا ہے نا، اسی طرح قلب کا بھی ظاہر اور باطن ہے. زندگی کا ظاہر ہمارا جسم ہے اور باطن جو ہے وہ روح ہے. تو قلب کا جو ظاہر ہے وہ ہمارے سینے میں جو گوشت کا ٹکڑا ہے، جو پمپ کرنے والی مشین ہے، وہ ایک ظاہر ہے، اور اس کی جو روح ہے وہ قلب کا باطن ہے. اور قرآن اور احادیث میں جس قلب کا ذکر آیا ہے وہ دراصل وہ اس قلب کی روح کے بارے میں ہے. جتنے بھی احادیث ہیں اور قرآن کی جتنے بھی آیتیں قلب کے تعلق سے ہیں، وہ دراصل اشارہ کس طرف کر رہی ہے؟ قلب کا جو باطن کی طرف اشارہ کر رہی ہے. آج جو جدید سائنس جو ہے نا، وہ جو بتاتی، پہلے سائنس کے حساب سے جو تھا نا، قلب ایک پمپ تھا جو بلڈ سرکولیٹ کرتا تھا. لیکن جیسا جیسا سائنس ترقی کر رہی ہے تو سائنس بتا رہی ہے کہ قلب، اگر کسی انسان کا قلب ٹھیک ہو تو اس کی زندگی بھی درست ہو جاتی ہے، اور اس کا قلب خراب ہو تو اس کے اثرات اس کے زندگی پہ بھی ظاہر ہوتے ہیں. اور یہی بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، طبیبوں کے طبیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1500 سال پہلے بتا دی تھی. یعنی گناہوں کی کثرت کی وجہ سے دل خراب ہو جاتا ہے. اور آج میڈیکل سائنس کہہ رہی ہے کہ مطلب اگر کسی انسان کے دل میں کسی کے لیے بغض ہو، کسی کے لیے حسد ہو اور کسی کے لیے نفرت ہو تو دل خراب ہو جاتا ہے، اس کے اثرات اس کی زندگی پہ ظاہر ہوتے ہیں. اسی طرح گناہوں کی کثرت، گناہ کیا ہے؟ کبیرہ گناہ، شراب نوشی، زنا کاری، اس سے بھی دل خراب ہو جاتا ہے. آج میڈیکل سائنس پروف کر رہی ہے اور اسلام نے اس کو 1500 سال پہلے بتا دیا کہ گناہوں کی کثرت کی وجہ سے دل خراب ہو جاتے ہیں. اسلام میں دل کی بہت بڑی اہمیت ہے. اسلام میں جو ہے نا دل کی اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ نے جب انسان کی تخلیق کی تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی تخلیق جو ہے نا ایک گندے پانی سے، اچھلتے ہوئے پانی سے کی. پھر اس پانی سے اللہ تعالیٰ نے خون کا یا گوشت کا ایک لوتھڑا بنایا. تو روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس گوشت کے لوتھڑے پر نشان لگائے، یعنی کہ جہاں پر آنکھیں بننی تھی وہاں پر دو نشان لگائے، تو ان نشانوں سے آنکھیں بنی. جہاں سے کان ابھرنے والے تھے اللہ تعالیٰ نے وہاں پر دو نشان لگائے تو اس نشان سے پھر کان بنے. جہاں سے پیر نکلنے تھے اللہ تعالیٰ نے وہاں پر دو نشان لگائے. تو ان نشانوں میں سب سے پہلے جو نشان اللہ تعالیٰ نے لگایا وہ قلب کا نشان تھا. جہاں سے قلب بننا تھا، سب سے پہلے اس گوشت کے لوتھڑے پر جہاں سے قلب بننا تھا وہاں پر اللہ تعالیٰ نے نشان لگایا. تو پتا کیا چلا کہ دل کی اہمیت ہے. جسم کے اعضاء اپنی جگہ اہمیت کے حامل ہیں، لیکن سب سے جسم میں سب سے جو چیز اہم ہے وہ قلب ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو سب سے پہلے اس گوشت کے لوتھڑے پہ جو نشان لگایا وہ دل کی جگہ پہ لگایا. تو اسلام میں جو ہے نا قلب کی جو بہت بڑی اہمیت ہے. اس طرح ایک
एक उसमें आता है, जैसा कि बताया गया जो आयत है आराब के बारे में कि खालतिल आराब आमन्ना कुल्लम तो इन वाला किन खुल असलमना वलम मायद खुल ईमान फी कुलूबिकुम। तो इस आयत से क्या पता चल रहा है कि ईमान के दाखिल होने की जगह क्या है? दिल है। कि ऐ नबी आप कह दीजिए कि तुम ये ना कहो कि हम ईमान लाए, बल्कि ये कहो कि तुम इस्लाम लाए, तुम्हारे ईमान तो तुम्हारे दिलों में दाखिल ही नहीं हो। तो ईमान के दाखिल होने की जगह क्या है? कल्ब है, दिल है। तो ईमान का ताल्लुक किससे? कल्ब से। और तखवे का ताल्लुक भी कल्ब से। सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अलैहिम अजमईन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तखवा क्या है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दिल की तरफ इशारा करते फरमाया अत्तक्वा हा हुना, अत्तक्वा हा हुना, अत्तक्वा हा हुना। तखवा यहाँ होता है, तखवा यहाँ होता है, तखवा यहाँ होता है। तो ईमान का ताल्लुक भी कल्ब से है, तखवे का ताल्लुक भी कल्ब से। और एक हदीस में आता है जिसके रावी हजरत उमर बिन अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तमाम बनी आदम के खुलूक अल्लाह के यहाँ एक खल्ब की तरह है, और वो खल्ब अल्लाह ताला के दो उंगलियों के दरमियान है। अल्लाह ताला जैसे चाहता है वो खुलूक को फेरते रहता है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई अल्लाहुम्मा सब्बित खुलूबना अला दीनी, कि ऐ अल्लाह हमारे खुलूक को अपने दीन पर जमा दे, अपनी मर्जी पर जमा दे। तो ये खल्ब का मामला है, ईमान का ताल्लुक भी खल्ब से है, तखवे का ताल्लुक भी खल्ब से है। हमारा खल्ब अल्लाह ताला की दो उंगलियों के दरमियान है, ये खल्ब की अहमियत है। और एक हदीस में आता है कि तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम दुआ करो तो ये यकीन रखो कि दुआ तुम्हारी कबूल होगी, और जो दुआ दिल और जो दुआ में दिल गैर हाजिर होता है वो दुआ कबूल नहीं होती। यानी कि दुआ के वक्त भी अपने दिल को हाजिर रखना है। तो ईमान का ताल्लुक भी दिल से है, तखवे का ताल्लुक भी दिल से है, दुआ का ताल्लुक भी दिल से है, और अल्लाह ताला हमारा दिल अल्लाह ताला की दो उंगलियों के दरमियान है। और एक हदीस में है कि मोमिन का दिल अल्लाह ताला का अर्श होता है, यानी कि अल्लाह ताला के रहने की जगह पे हमारा दिल है। तो दिल की अहमियत बहुत अहम है। तो हमारा हमको ये चाहिए कि अपने दिल का मुहासिबा करते रहें, अपने दिल पर गौर व फिक्र करते रहें कि क्या कैफियत है। ये हमारा रोज़ का मामूल होना चाहिए कि हमारे दिल पर हम कंट्रोल रखें या नज़र रखें कि हमारा दिल में क्या कैफियत है, कि हमारा दिल अल्लाह ताला की याद से गाफिल तो नहीं है। अगर या गाफिल है तो फौरन तौबा करें और मुतवज्जे होना था। ये औलिया इकराम का मामला था, ये वाक़या आपने बारह सुना होगा, लेकिन मौजू के हिसाब से और अपने ईमान की तजदीद के लिए आज और एक बार ये वाक़े को सुनते हैं कि हज़रत गौसुस सकलैन रज़ी अल्लाह ताला आप अपनी मजलिस में बैठे हुए थे तो एक शख्स दौड़ता हुआ आया और फरमाया कि हज़रत आपका जो बहरी जहाज़ जो सफ़र कर रहा था जिसमें तिजारत का माल था वो डूब चुका है और सारा माल गर्क हो चुका है, तो आपने अपना चेहरा मुबारक ऊंचे किया, अपने कल्ब की तरफ मुतवज्जे हुए और थोड़ी देर के बाद फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। फिर थोड़ी देर बाद दूसरा शख्स दौड़ता हुआ आया, फरमाया कि हज़रत आपको जो इत्तला दी गई थी वो गलत फहमी की वजह से दी गई थी, दरअसल आपका जो जहाज़ था बहरी जहाज़ जो तिजारत का सामान लेकर जा रहा था वो समंदर के साहिल से लग चुका है और तमाम माल फरोख्त हो चुका है और बहुत मुनाफा हुआ है। तो आपने फिर अपने खल्ब की तरफ मुतवज्जे किया, अपने खल्ब की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुरीदीन ने पूछा कि हज़रत क्या बात है, जब नुकसान की खबर मिली तब भी आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह और जब अच्छी खबर मिली खुशी की तब भी आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह? तो आपने फरमाया जब मुझे बुरी खबर मिली थी, नुकसान की खबर मिली थी, तो मैं अपने दिल की तरफ मुतवज्जे हुआ, मैंने ये देखा कि कहीं मेरे माल का तकलीफ माल का दर्द मेरे दिल में तो नहीं है, तो मैंने पाया कि नहीं, मेरा कल्ब उस वक्त भी अल्लाह की याद में मशगूल था, उस वक्त भी मेरा दिल अल्लाह ताला की तरह मुतवज्जे था। तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत है, माल की मोहब्बत है। और जब दूसरी मरतबा मुझे खुशखबरी दी गई तो अक्सर होता यह है कि इंसान खुशी की हालत में अल्लाह ताला को भूल जाता है, तकलीफ में तो अल्लाह ताला के करीब होता है तो अल्लाह ताला को याद करता है, लेकिन अक्सर इंसान की फितरत में है कि खुशी के मौके पर जब खुशी नेमतें मिलती है तो अल्लाह ताला से वो दूर हो जाता है। तो जब खुशी की खबर मिली हजरत को तो आपने फिर से अपने खल की तरफ मुतवज्जे हुए, क्या खुशी की हालत में क्या मेरा दिल जो है अल्लाह ताला से मुतवज्जे नहीं है? तो आपने गौर फिक्र किया तो पाया कि उस वक्त भी आपका दिल अल्लाह ताला की याद में मशगूल है। तो आपने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कि दोनों कैफियतों में आपका दिल अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे था। तो हमको चाहिए कि हम जायज़ा लें, खुशी के मौके पर भी, गम के मौके पर भी, तकलीफ़ में भी, आसानी में भी, बीमारी में भी, सेहत में, हर वक्त अपने दिल का, ये अल्लाह वालों की आदत है। और एक ऐसा ही वाकया हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का, आप मस्जिद में तशरीफ़ फरमाते तो किसी ने इत्तला दी कि आपका जो छोटा बेटा, जो बेटा नन्हा सा बेटा था, वो मकान की छत पर खेल रहा था और वो अचानक गिर गया, उसका इंतकाल हो गया।
तो आपने पढ़ा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और फिर थोड़ी देर के लिए तफक्कुर किया और फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों ने ताज्जुब किया, हजरत बेटे की मौत पे आप कह रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हालांकि बेटे की मौत बहुत हर मतलब अपने अजीज़ व अक़ारिब की मौत बहुत तकलीफदा होती है, लेकिन ख़ास तौर पर औलाद की मौत बहुत तकलीफदा होती। तो आपने अपने बेटे की खबर मौत की खबर पर कहा अल्हम्दुलिल्लाह, तो लोगों ने दरियाफ्त किया आपकी वजह क्या, आपने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। तो फरमाया मेरा बेटा था, अल्लाह ताला ने मुझे जिम्मेदारी दी थी, तो मैं कभी कभी इसके बारे में सोचता था, इसकी परवरिश के बारे में, इसकी तरबियत के बारे में सोचता था, लेकिन अब जबकि इसका इंतकाल हो गया है तो ये वक्त भी मैं अल्लाह ताला को दे सकता हूँ, ये वक्त भी मैं अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हो सकता हूँ। तो इसकी वजह से मैं अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे हो सकता हूँ, इसलिए मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो ये अल्लाह वाले थे, तो हर वक्त ये कोशिश करते थे कि अपने खल को अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे रखे। तो ये हमको भी करना चाहिए कि अपने दिल का जायजा लें, अपने दिल का मुहासेबा करें और देखें कि हमारा दिल कहीं अल्लाह ताला की याद से गाफिल तो नहीं है। और खल्क की पाकी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सूरह शूरा आयत नंबर 88 और 89 में अल्लाह ताला फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यौम ला यनफउ मालुन वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिखल्बिन सलीम। इसका तर्जुमा ये है कि इस दिन ना माल ही फ़ायदा देगा और ना बेटे, मगर वो शख्स अल्लाह के पास पाक दिल लेकर आएगा वो निजात पाएगा। यानी कि ख़यामत के दिन ना माल काम आएगा ना औलाद काम आएगी, अगर काम आएगा तो खलबे सलीम काम आएगा। अल्लाह ताला ने हमको खलबे सलीम अता फरमाया है और हमको ये चाहिए कि उस खल्ब की सलामती के लिए कोशिश करें, ताकि वापस ये खल्ब अल्लाह ताला को लौटा सके। अल्लाह ताला पूछेगा मैंने तुझे जो खल्ब दिया था बता वो अमानत को क्या वापस मेरे को वो दिल वापस करे। तो अगर वो दिल हम गंदा करके वापस देंगे तो क्या अल्लाह ताला को मुंह दिखाएंगे। तो उस दिन खलबे सलीम काम आएगा, वो हमारे निजात का जरिया बनेगा, ना माल काम आएगी ना औलाद काम आएगी। अगर उस दिन काम आएगा तो क्या काम आएगा, खलबे सलीम काम आएगा। इसी तरह इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर किसी शख्स को कहा जाए कि एक छोटा सा पौधा है तो इसको अगर उखाड़ के फेंक देगा तो कामयाब हो जाएगा। तो अगर वो शख्स कहे कि मैं अभी ये छोटा सा पौधा है, मेरे पास वक्त नहीं है, मैं जब एक दो चार साल के बाद इस पौधे को उखाड़ूंगा, तो दो चार साल में क्या हो जाएगा, वो पौधा एक मजबूत दरख्त बन जाएगा और वो इंसान उम्र के बढ़ने की वजह से कमज़ोर हो जाएगा। तो पौधे की मिसाल तो गुनाह से देते हैं कि अगर गुनाह का जो है ना तौबा नहीं करेगा, वो गुनाह को उखाड़ के नहीं फेंकेगा, तो वक्त गुजरने के बाद वो गुनाह और बढ़ जाएगा और तौबा की तौफीक नहीं होगी, और अगर तौफीक हो भी गई तो फिर वो तौबा पे इस्तेकामत नहीं देगी। तो पता चला जब भी गुनाह हो जाए फौरन इस्तगफार करें, फौरन अल्लाह ताला से तौबा तलब करें। अगर उसको गुनाह को हम छोटा समझेंगे तो फिर वो गुनाह बड़ा हो जाएगा, जैसा पौधा बड़ा होकर एक दरख्त ताकतवर दरख्त बन जाता है, वैसे ही हमारा जो छोटा सा गुनाह है वो आगे चल के हमारे को जो है ना तौबा की तौफीक से दूर रखेगा और तौबा पे इस्तेकामत होने के लिए हमको दुश्वारी पैदा होगी। और एक हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जैसा लोहे को जंग लग जाता है तुम्हारे खलबों को भी तुम्हारे दिलों को भी जंग लगता है। तो सहाबा करम दरियाफ्त फरमाया कि दिलों के जंग को दूर करने की क्या क्या चीज़ है, किस चीज़ से दिलों का जंग दूर होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान की कसरत और अल्लाह के जिक्र से दिलों का जंग दूर होता है। और जब इंसान एक गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक सयाह दाग लग जाता है, अगर वो तौबा कर लेता है तो अल्लाह ताला अपने करम से उस दाग को मिटा देता है, लेकिन अगर बंदा उस गुनाह पे कायम रहे तौबा ना करे और फिर गुनाह पे गुनाह करता जाए तो वो सियाह दाग बढ़ते रहता है और उसका दिल पूरा का पूरा दिल सियाह हो जाता है, फिर वो दिल हिदायत से खाली हो जाता है, फिर वो नमाजें हो जिक्र अस्कार हो दीन की महफिल हो उस पर कोई असर नहीं होता। तो फौरन जब भी गुनाह हो जाए तो हमको चाहिए कि अल्लाह की बारगाह में इस्तगफार करें तौबा करें ताकि वो सियाह दाग हमारे दिल से मिट जाए। अब ये खल्ब की जो नापाकी है जो हमारा मौजूद है, खल्ब की नापाकी कैसे होती है, तो उलमा इकराम फरमाते हैं कि दिल में सात दरवाजे हैं, उन सात दरवाज़ों के ज़रिए दिल नापाक होता है, उन सात दरवाज़ों के ज़रिए शैतान हमारे दिल में दाखिल होता है और हमारे दिल में अपनी हुकूमत जमा लेता है, हमारे दिल को कंट्रोल कर लेता है। तो वो सात दरवाजे जो है वो हमको क्या करना है, बंद करने हैं। अगर हमारे दिल को नापाकी से बचाना है तो वो सात दरवाजे हमको खल्ब के बंद करने हैं। अगर हम इन सात दरवाज़ों को खुला छोड़ेंगे तो इन सात दरवाज़ों से शैतान हमारे खल्ब में दाखिल होगा और हमारे दिल को गंदा कर देगा। वो सात दरवाजे उलमा इकराम फरमाते हैं, पहला है आँख, दूसरा है ज़बान,
तीसरा है कान, चौथा हाथ, पांचवा पैर, छठा हमारी शर्मगा और सातवां हमारा पेट। ये सात चीजें हैं, ये सात दरवाजे हैं। इन सात दरवाजों से शैतान जो है ना हमारे खल्ब में दाखिल होता है और हमारे खल्ब को गंदा करता है। अगर हमारे खल्ब की नापाकी को बचाना है, हमारे खल्ब को पाक करना है, तो इन सात दरवाजों को बंद करना। बंद करने से मुराद क्या है कि गुनाहों से इन चीज़ों को बचाना है, अपनी आँख को गुनाहों से बचाना है, अपने कान को गुनाहों से बचाना है, अपनी जबान को गुनाहों से बचाना है, अपने हाथ पैर को गुनाहों से बचाना है, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करनी है और अपने पेट को भी गुनाहों से बचाना है। अभी पेट का गुनाह, दूसरे गुनाह तो समझ में आते हैं हमको क्या है। पेट का गुनाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसरत से मतलब पेट भर के खाना भी ये जो है ना शैतान के लिए रास्ता पैदा करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान तुम्हारी रगों में खून की तरह दौड़ता है, तुम कम खाने के जरिए उसके रास्ते को तंग करो। तो ये उलमाए इकराम का, सहाबाए इकराम का ये अमल था कि कम खाते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने मुझसे फरमाया कि ऐ नबी अगर आप चाहो तो ये मक्के के तमाम पहाड़ में सोने के कर दूँ आपके लिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह मुझे ये पसंद नहीं है कि मेरे मुझको सोने के पहाड़ मिले, बल्कि मुझको ये पसंद है कि मैं अगर एक वक्त एक दिन खाऊं तो दूसरे दिन भूखा रहूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि भूखा, और फरमाते हैं जो भूखा रहता है उसके दिल में, उसके सीने में ईमान का नूर पैदा होता है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया, अगर तुम दुनिया का कोई अहम काम करने का इरादा करो तो उस वक्त तक जब तक काम मुकम्मल ना हो खाना ना खाओ, क्योंकि जो खाना जो है ना अगर पेट भर के जब खाना खाए तो वो अखल को कमज़ोर कर देता है, अखल की जो सलाहियत है वो कम हो जाती है। तो अहम काम करने से पहले खाना ना खाएगा, इसलिए लोग बस लोग बोलते हैं पहले काम ख़त्म कर लूँ फिर खाना खाऊँ, तो ये भी अच्छी आदत है। तो पता चला पेट भी एक जरिया, हमको दूसरे दरवाजे तो मालूम है, छह दरवाजे के, शर्मगाह से कैसे गुनाह होते हैं, हाथ पैर से कैसे होते हैं, कान से, जबान से, आंख से कैसे गुनाह होते हैं, लेकिन ये पेट का भी एक गुनाह है। इसको क्या करना है, पेट को भी अपने नफ्स को मानना है, पेट के जरिए भी अपने नफ्स को मानना है। तो ये सात दरवाजे, अगर किसी को चाहिए कि अपने खल्क को पाक करें तो ये सात दरवाजे शैतान के लिए बंद कर लेगा तो इंशाल्लाह हमारा दिल जो है नापाकी से महफूज रहेगा। अब उलमा इकराम जो है ना तस्किए खल्क का एक तरीका बताते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन तरीका, अल्लाह ताला से दुआ है मुझको भी इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और तमाम सुनने वालों को भी इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। जो तस्किए खल्क का जो तरीका है, उलमा इकराम फरमाते हैं कि जो सात दरवाजे हैं इन सात दरवाजों में से एक दरवाज़ा पहले चुने, यानी कि हर एक को मालूम है कि उससे किस दरवाजे से ज़्यादा गुनाह होते हैं, मतलब अगर किसी से आँख के जरिए से ज़्यादा गुनाह होते हैं, किसी से जबान के जरिए से ज़्यादा गुनाह होते हैं, किसी से हाथ पैर के जरिए से, तो वो पहले सेलेक्ट करें कि जिससे सबसे ज़्यादा जिस दरवाजे से जिस जरिए से सबसे ज़्यादा गुनाह होते हैं पहले उसका इंतखाब करें, उसको सेलेक्ट करें। जैसा कि एग्जाम्पल मैं सेलेक्ट किया मेरे से आँख से ज़्यादा गुनाह होते हैं, मैंने सेलेक्ट किया अपनी आँख को, तो मैं क्या करूँगा, इसका तरीका क्या है कि मैंने सेलेक्ट कर लिया, मैं अल्लाह की बारगाह में तौबा करूँगा कि अल्लाह मेरे से जो पास में गुनाह हुए हैं इस आँख से इससे मुझे माफ़ी दे दे। उसमें नदामत, तौबा के चार शरायत है, पहले तो अपने गुनाह को याद करें, उस पर नादिम और शर्मिंदा हों, फिर अल्लाह से उस पर तौबा और इस्तग़फ़ार करें और ये अज़्म करें कि इंशाल्लाह मैं आइंदा से गुनाह नहीं करूँगा। ये चार शरायत के साथ हम उस गुनाह से तौबा करेंगे, ये पहला काम हो गया। छः काम है टोटल, पहला ये काम हो गया। उसके बाद उलमा इकराम फरमाते हैं जब ये जो कोर्स शुरू करने से पहले 46 टाइम सूरह खदर पढ़े, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल, पहले क्या करना है एक दरवाज़ा जो भी सेलेक्ट करना है और उस पर तौबा करना है, दूसरा काम सूरह खद्र 46 टाइम पढ़ना है, तीसरा काम हर नमाज के फ़र्ज़ नमाज के बाद थोड़ी देर के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र करना है, और ला इलाहा इल्लल्लाह से ये हल पे तवज्जो देनी है कि ला इलाहा के ज़रिए मेरे आँख से जितने भी गुनाह हुए हैं वो गुनाह मैं अपने खल से निकाल रहा हूँ, और गुनाह के साथ साथ वो आंखों से हासिल होने वाली लज्जत को भी निकाल रहा हूँ, और इल्लल्लाह से अल्लाह ताला के जरिए हासिल होने वाले नूर को अपने खल में दाखिल कर रहा हूँ। तो दिल गुनाह से और गुनाह की लज्जत से खाली हो रहा है और अल्लाह के नूर से पुर हो रहा है। तो थोड़ी देर के लिए ला इलाहा का जिक्र करेंगे, इसे तसव्वुर रखेंगे कि मैं ला इलाहा के जरिए अपने खल से आंखों से होने वाले गुनाह और आंखों से होने वाली गुनाहों की लज्जत को दिल से निकाल रहा हूँ और इल्लल्लाह के जरिए से अल्लाह के नूर को अपने खल में दाखिल करूँ। ये तीसरा काम हो गया। और चौथा काम जो है रात के टाइम पे जब दिन पूरा दिन गुजर जाए, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दिन जो है ना
गुनाह से पाक रहा, आँख से कोई गुनाह नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, तो दो रकअत शुक्राना अदा करेंगे। ये शुक्राना इसलिए है कि अल्लाह ताला ने हमें महफूज रखा, हम महफूज नहीं रहे। जहाँ हम कहें कि मैं महफूज रह गया, मतलब हम इबलीस के रास्ते पर चलने लगे। हम ये जो गुनाहों से बचे हम वो अल्लाह से मंसूब कर देंगे, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे गुनाहों से बचा लिया, और शुक्राना के तौर पर हम दो रकअत नमाज अदा करेंगे। और नमाज अदा करने के बाद थोड़ा कल्ब का, थोड़ी देर के लिए, पांचवा काम है, थोड़ी देर के लिए कल्ब का तस्फिया करेंगे कि मैं आज तो गुनाहों से बच चुका हूँ, लेकिन अगर कल मुझे ये गुनाह करने का मौका मिले तो क्या मेरे कल्ब में उस गुनाह की लज़त अभी भी बाकी है? अगर बाकी है तो फौरन अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होंगे, अल्लाह तू मुझे कल भी बचा ले जैसा आज बचाया था, क्योंकि अल्लाह, हम गुनाहों से नहीं बच सकते, अगर अल्लाह बचाना चाहे तो ही बच सकते हैं। तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह आने वाले दिन भी मुझे गुनाहों से महफूज रख और ये गुनाहों की लज़त मेरे दिल से निकाल दे। ये हुआ हमारा पांचवा काम। और छठा काम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में 313 दफा खड़े होकर क़िबला रुख होकर दुरूद पाक पढ़ें। यह किस आयत पे अमल है? ये सूरह निसा की उस आयत पे अमल है, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वलो अन्नहुम इज़्ज़लमु अन्फुसहुम जाऊका फस्तग़फिरुल्लाह वस्तग़फर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीम। इसका मफहूम क्या है कि ऐ नबी, जब ये लोग अपनी जानों पे जुल्म कर लें तो आपकी बारगाह में हाजिर हो जाए और अल्लाह से इस्तग़फार तलब करें, और ऐ नबी आप भी इनके लिए इस्तग़फार करें, तो अल्लाह ताला को तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला पाएंगे। यह इस आयत पे अमल है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हो रहे हैं, मुतवज्जे हो रहे हैं, ठहर के क़याम की हालत में क़िबले की तरफ रुख करके 313 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं, और ये इस नियत से पढ़ रहे हैं कि अल्लाह का, ऐ अल्लाह के रसूल, हमको अल्लाह ने हुक्म दिया है कि आपकी बारगाह में हाजिर हो जाए, हम आपकी बारगाह में हाजिर हैं, हम अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, आप भी हमारे लिए, अल्लाह ताला से हमारे लिए इस्तग़फार करें। ये इस आयत पे अमल है। तो छह चीज़ें करनी है, एक बार दोहराता हूँ मैं। पहले, सबसे पहले किसी एक दरवाजे को सेलेक्ट करें, उस सेलेक्ट करने के बाद तौबा करें, तौबा चार कंडीशन के साथ कि अपने गुनाहों को याद करें, उस पर नादिम और शर्मिंदा हो, और अल्लाह से इस्तग़फार तलब करें, और ये अहद करें कि आइंदा इंशाल्लाह ये गुनाह से मैं बचूंगा। ये तौबा के शरायत हैं। उसके बाद एक ही दफ़ा पढ़ना, जब कोर्स स्टार्ट हो रहा है, 46 टाइम सूरह ख़दर पढ़ेंगे, फिर पांच वक्त की नमाज़ों, फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद थोड़ी देर के ला इलाहा का जिक्र करें, उसके मुतवज्जे ये होंगे कि हम अपने गुनाहों को और गुनाहों की लज़्ज़त को दिल से निकाल रहे हैं और अल्लाह ताला के ज़रिए हासिल होने वाले नूर को अपने कल्ब में दाखिल कर रहे हैं। और उसके बाद दो रकात शुक्राना नमाज रात के टाइम पर पढ़ेंगे, अगर हम गुनाहों से महफूज रहें इंशाल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे और इसको अल्लाह से मंसूब करेंगे कि अल्लाह ताला ने हमको गुनाहों से महफूज रखा है। और पांचवा काम, कल्ब का तस्फिया करेंगे, थोड़ी देर कल्ब की तरफ मुतवज्जे होंगे कि क्या कल भी अगर मुझे गुनाह का मौका मिले तो क्या उससे लज्जत हासिल होगी, क्या मैं गुनाह करूँगा। अगर ख्याल आए तो अल्लाह ताला की तरह मुतवज्जे हों, अल्लाह ताला से दुआ करें। और छठा काम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में 313 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ें। ये कोर्स करना है 40 दिन के लिए। उलमाए इकराम फरमाते हैं ये कोर्स 40 दिन के लिए करना है, और 40 दिन में अगर ये हो, खुदा ना खास्ता, कि हमसे निगाह का गुनाह हो गया, नज़र का गुनाह हो गया, तो फिर से 40 दिन का कोर्स वहाँ से स्टार्ट होगा। फर्स्ट है 39th डे, हमने 39 दिन इस गुनाह से महफूज रहे, लेकिन 39th डे हमसे गुनाह हो गया, तो फिर वहाँ से हमारा 40 दिन फिर वहाँ से स्टार्ट होगा। ये अपना, अपने नफ्स का तस्किया करना है, अपने नफ्स पे जोर डालना है, अपने नफ्स पे परेशान करना है अपने नफ्स को, क्योंकि उसने गुनाह किया है तो उसको सजा देंगे, फिर से 40 दिन के लिए सजा देंगे। अगर ये कोर्स में हमको 10 साल भी लग जाए तो हम ये करते रहेंगे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमल आमालु बिन्नियत, और इन्नमल आमालु बिल्खवातीन, कि आमाल का दारोमदार खातिमों पे, हम किस तरह हमारी जान हमारी ख़त्म होती है, किस तरह हमारी मौत आती है, उस टाइम पे हमारे आमाल क्या थे, उसका दारोमदार है हमारा, जो आमाल का दारोमदार क्या था, कि हम तस्किए खल्क कर रहे थे, हम उसमें कामयाब तो नहीं हो सके लेकिन कोशिश जारी थी, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमको माफ़ फरमा दे, क्योंकि हम कोशिश करने वालों में थे। तो उसके लिए 10 साल लग जाए, सारी ज़िंदगी लग जाए, लेकिन उस कोर्स को हमको कम्प्लीट करना है। 40 दिन तक ये कोर्स अगर सक्सेसफुल कंप्लीट हो गए तो एक दरवाज़ा इंशाल्लाह बंद हो गया। आइंदा अगर गुनाह हो जाए खुदा ना खास्ता तो उसे तौबा करेंगे, लेकिन उलमा इकराम फरमाते हैं ये कोर्स कंप्लीट करने के बाद इंशाल्लाह अल्लाह ताला उस गुनाह से हमेशा के लिए महफूज रखेंगे, और अगर गुनाह हो जाए भी तो
तौबा की तौफीक भी देगा और तौबा पे अल्लाह ताला इस्तेखामत भी देगा इंशाल्लाह। तो एक दरवाजा बंद हो गया, फिर दूसरे दरवाजे पे मेहनत करेंगे। इस तरह हम इंशाल्लाह अपने आहिस्ता आहिस्ता करके सात दरवाजे बंद करेंगे। अगर एक दरवाजे पे खुदा ना खास्ता 10 साल भी लग जाए तो इंशाल्लाह हम कोशिश करते रहेंगे। उस कोशिश के दरमियान हमें मौत आ जाएगा तो इंशाल्लाह हम कम से कम कोशिश करने वालों में हमारा शुमार होगा। तो ये इस्तग़फार की जो है ना, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इस्तग़फार करना है, इस आयत पे अमल करते हुए। अगर ये कहे कि देखें जो तौबा है खालिस अल्लाह और बंदे के दरमियान है, खालिस अल्लाह और बंदे के दरमियान है, फिर अल्लाह ताला क्यों फरमा रहा है कि नबी की बारगाह में हाजिर हो जाए? ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत है। बात हो रही है बंदे और रब की, लेकिन ऐ बंदे तू मेरे पास डायरेक्ट ना आना, अगर आना तो पहले नबी की बारगाह में हाजिर हो। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम और मर्तबा है। इसलिए आला हजरत इमाम बरेली रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया, उनका एक शेर है कि खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये शेर किसी महफिल में पढ़ा गया है तो फरमाते हैं कि उस महफिल में अल्लामा इकबाल भी मौजूद थे, तो आप बहुत मुतासिर हुए इस शेर से कि वाकई में ये आशिक है रसूल है जिस किसी ने ये शेर लिखा है, आला हजरत ने यह शेर लिखा था। तो आपके जो शेर है तो आपने फरमाया कि इन शेरों के साथ मेरे भी दो शेर और जोड़ दें। तो ये शेर इस तरीके से बन गया कि खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम अहमद रजा रहमतुल्लाह तआला के शेर है। उसके बाद ये चार शेर जो है वो अल्लामा इकबाल के हैं कि आप फरमाते हैं, ताज्जुब की जा है कि फिरदौस आलम, ताज्जुब की जा है कि फिरदौस आलम बनाए खुदा और बसाए मोहम्मद कि जन्नत बनाया अल्लाह ताला ने और बसाने वाले हैं उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अपनी उम्मत की शफाअत करेंगे और उस जन्नत में बसाते जाएंगे। और फिर फरमाते तमाशा तो देखो कि आतिश दोजख, तमाशा तो देखो कि आतिश दोजख लगाए खुदा और बुझाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला लगाता आशिक दोजख, दोजख की आग अल्लाह ताला लगाता ही इसे कि मेरे हबीब इसको बुझा दे। अगर आज के दौर में कोई आलिम ये कहे या कोई शायर ये शेर लिखते तो उसे कुफ्र का फतवा लगता है, लेकिन ये अपने दौर के जो है ना मुफक्किरीन ये शेर लिखे तो ये इश्क रसूल पता चलता है इससे। तो अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहीं पर भी तनहा नहीं छोड़ता। अगर अल्लाह की बारगाह में आना है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से ही आना चाहिए। इस्तग़फार तौबा ये खालिस बंदे और रब के दरमियान मामला है, लेकिन उसमें भी हमको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शामिल करना है। तो ये एक कोर्स था जो इंशाल्लाह 40 दिन तक हर दरवाजे को बंद करने के लिए हमको करने की ज़रूरत है। और खुदा ना खास्ता अगर ये टूट जाए तो इसको फिर हम कंटिन्यू वहाँ से 40 दिन फिर कंटिन्यू करेंगे और एक एक करके अपने इंशाल्लाह ये सात जो गुनाहों के दरवाजे हैं वो उसको बंद करेंगे। और जब ये इंशाल्लाह अगर ये कोर्स करने के बाद हमारा दिल अगर पाक हो जाए तो फिर क्या होता है, पाकी का आलम क्या है? सूरह रात में अल्लाह ताला फरमाता है आयत नंबर 28, अल्लज़ीना आमनू वतत्मईन्नु कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन्नुल कुलूब। यानी कि इसका ये है मफहूम तर्जुमा, ये वो लोग हैं जो ईमान लाते हैं और जिनके दिलों को अल्लाह की याद से इत्मीनान हासिल होता है, और याद रखो अल्लाह के जिक्र से लोगों के दिल को इत्मीनान हासिल होता है। तो अगर अल्लाह के जिक्र से नमाज में हमको लज्जत मिल रही है, अल्लाह के जिक्र अस्कार में हमको लज्जत मिल रही है, हलकों में आने से हमको लज्जत मिल रही है, ये इस बात की दलील है कि इंशाल्लाह हमारा दिल पाक हो चुका है। ये अगर सिफत किसी के अंदर आ गई है तो ये उस बात की निशानी है कि उसका दिल पाक हो गया। और ये जो सात दरवाजे थे जिनसे गुनाह हो रहे थे, जिनको हमने बंद कर दिया, तौबा की उस तौबा पे इस्तेखामत अल्लाह ताला ने हमको अता फरमाई, और अब जब ये दिल में गुनाहों का दरवाजे बंद हो चुके तो फिर क्या होता है कि फिर नमाजों के जरिए, जिक्र व अस्कार के जरिए, मजालिस के जरिए अल्लाह ताला का नूर खल में दाखिल होता है, फिर दिल गुनाहों से खाली होके नूर से भर जाता है। फिर क्या होता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि बंदा जब पाक हो जाता है और जिक्र व अस्कार के जरिए, नवाफिल के जरिए अल्लाह का खुर्ब हासिल कर रहा है तो अल्लाह ताला उसकी आंख बन जाता है जिससे वो देखता है, अल्लाह ताला उसकी जबान बन जाता है जिससे वो बोलता है, अल्लाह ताला उसके कान बन जाता है जिससे वो सुनता है, अल्लाह ताला उसके हाथ बन जाता है जिससे वो पकड़ता है, हत्ता कि अल्लाह ताला उसके पैर बन जाता है जिससे वो चलता है। ये सात दरवाजे गुनाहों के थे, उसको बंद किया, तौबा की, तौबा पर इस्तेखामत मिली, फिर जिक्र व अस्कार के जरिए वो दर्जा हासिल किया, तो अल्लाह ताला
वो सात दरवाजे जो कभी गुनाहों का जरिया था अब अल्लाह ताला के नूर का जरिया था। अल्लाह ताला उसकी आंख बन गया, जबान बन गया, कान बन गया, हाथ और पैर बन गया। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन की फिरासत से डरो, वो अल्लाह के नूर से देखता है। औलिया अल्लाह बगदाद में बैठ के पूरी दुनिया को देख रहे हैं, ये वली की जाती नजर नहीं है, ये अल्लाह ताला का नूर है। अगर किसी कोई वली की करामत पर शक करा है तो अल्लाह ताला की कुदरत पर शक करा, क्योंकि वो औलिया अल्लाह उस दर्जे पे पहुंच चुके हैं, उन्होंने तस्किये खल्क किया, अपने दिल को गुनाहों से पाक किया, अपने खल्क के दरवाजे बंद कर दिए और फिर अल्लाह की इबादत करके जिक्र अस्कार करके वो मुकाम हासिल कर लिया कि उनकी आंख नहीं अल्लाह की नजर बन गई, उनकी जबान अब उनकी जबान नहीं बन गई बल्कि अल्लाह का कलाम बन गया, उनके कान अब उनके कान नहीं रहे बल्कि अल्लाह की समाअत बन गई। तो ये औलिया अल्लाह की करामत उनकी जाती नहीं है, ये अल्लाह ताला की वजह से। तो वो बैठते तो एक मुकाम पे है लेकिन पूरी दुनिया पे उनकी नजर रहती है क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको वो नजर अता फरमाई। और एक वाकया जो अपने हजरत ख्वाजा मोहिद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि आपने एक ही नजर में 90 लाख लोगों को मुसलमान बना दिया। ये कैसे हो, ये नजर किसकी थी? ये अल्लाह ताला की अता की भी नजर थी, ये उनकी जाती नजर नहीं थी। तो वो औलिया अल्लाह वो मुकाम हासिल कर लेते हैं जिनसे लोग उनको देख के इस्लाम ला लेते हैं। तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि जब बंदा इबादतों के जरिए अल्लाह का खुर्ब हासिल कर लेता है तो फिर उसकी नजर नहीं रही थी बल्कि वो अल्लाह ताला का नूर हो जाता है। और एक हदीस है अल्लाह का वली मरने के बाद भी जिंदा होता है क्योंकि उसका दिल दर हकीकत जिंदा है। और जैसा अभी बताया कि अल्लाह ताला को जिस बंदे से मोहब्बत हो जाती है तो अल्लाह ताला ऐलान कर देता है, यानी कि अल्लाह ताला को जब बंदा अपना तस्किया कर लेता है तो अल्लाह ताला को उस बंदे से मोहब्बत हो जाती है, अल्लाह ताला ऐलान करता है कि मैं इस बंदे से मोहब्बत करता हूँ। जैसे अभी फरमाया गया कि अल्लाह ताला ऐलान करता है कि ऐ जिब्राइल तुम भी इस बंदे से मोहब्बत करो और फरिश्तों से भी कहो कि इस बंदे से हो, और ज़मीन की सारी मखलूक को कह दिया जाता है कि उससे मोहब्बत करें। तो ये औलिया अल्लाह का मुकाम है, दुनिया वालों के उनकी नज़रों में उनकी जो इज्जत है वो दरअसल अल्लाह ताला की अता कुर्दा है, अल्लाह ताला ने उनको वो मुकाम अता फरमाया है। और जो अल्लाह वाले जो हैं जिनका खल्ब पाक हो जाता है वो फैसले जो है ना अपने दिल से करते हैं, अपने दिमाग से नहीं करते, क्योंकि दिल का जो मुकाम है, दिल जो है बादशाह है और अकल जो है उसकी वज़ीर है और जो जिस्म के आज़ा है उसकी फ़ौज है। तो अल्लाह वाले जो हैं जो बादशाह है उससे फैसला लेते थे। हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़िया है कि आप बीमार हो गए, आप जब बीमार हुए तो आपके मुरीदीन ने एक शख्स के पास ले गया, एक तबीब के पास जो मुशरिक था लेकिन उसकी उसके पढ़ने में तासीर अल्लाह ताला ने तासीर दी थी कि जो कुछ अपने औराक पढ़ता था तो शिफा हो जाती थी लोगों को, तो उसके पास ले गया, उसने कुछ पढ़ा तो हजरत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को शिफा नसीब हो गई, अल्लाह ताला ने शिफा अता फरमाई। तो आपने उस शख्स से उस मुशरिक से दरियाफ्त फरमाया कि आखिर ये तेरी वजह क्या है कि तेरे पढ़ने में इतना असर अल्लाह ताला ने दिया है, क्या वजह है? तो उसने फरमाया कि मेरे गुरु जो थे उन्होंने फरमाया कि जब भी तेरा कुछ जी चाहे मन करे, यानी कि नफ्स तेरा जो भी बोले उसके मुखालिफ काम करो। तो मैं हर चीज़ अपने नफ्स के मुखालिफ करता हूँ, अगर मुझे भूख लगती है तो मैं खाना नहीं खाता हूँ, मुझे प्यास लगती है तो पानी नहीं पीता हूँ, मुझे जब सोने का मन करता हूँ मैं सोता नहीं हूँ और जब जागने का मन करता हूँ मैं सो जाता हूँ। मतलब जो भी चीज़ मेरा नफ्स कहता है मैं उसके अपोजिट कर रहा हूँ। मैं कई सालों से ये चीज़ कर रहा हूँ, उस वजह से मेरी ज़बान में ये असर हो गया, मतलब नफ्स की मुखालिफत की वजह से मुशरिक इस मुकाम पे पहुंच गया। तो आपने उसकी बात सुनी, फिर आपने उसके कान में कुछ अल्फाज कहे, आहिस्ता से आपने उसके कान में कुछ अल्फाज कहे तो उसने फौरन कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, ये अल्लाह वाले थे। आपने फैसला अपने कल्ब से किया, तस्फीय कल्ब किया। तो मुरीदीन ने फरमाया कि हजरत आपने ऐसी क्या बात कह दी कि अचानक वो मुसलमान हो गया? तो मैंने उससे कहा कि मैं अगर तुझे कहूँ कि तू मुसलमान हो जाए तो तेरा नफ्स क्या कहेगा? तो उसने कहा कि मेरा नफ्स कहेगा कि मुसलमान ना हो। तो बोले कि तो फिर अपनी नफ्स की मुखालिफत कर और मुसलमान हो जाए, तो मुसलमान। तो ये अल्लाह वाले थे। अगर आज कल की जमात वाले होते तो 40 दिन के चिल्ले में लेके चले जाते। ये अल्लाह वाले थे, खल्फ से फौरन फैसला करते थे, सेकेंड्स में एक मुशरिक को मुसलमान कर दिया।
ये अल्लाह वालों की करामत है, ये दरअसल अल्लाह ताला की अताकुदा करामत है कि वो जो फैसले करते हैं वो अखल से नहीं करते या अपने तालीम के बुनियाद पे नहीं करते, उनका हल वो मुकाम पे पहुंच जाता है कि फौरन फैसला करता है कि इस बंदे को किस तरफ इस्लाम की तरफ ले जाए। तो ये कब हासिल होता है? जब हमारा कल्ब पाक हो जाता है तो ये कैफियत हासिल होती है। तो दर्जे में पहुंचने के लिए पहले हमको अपने दिल के साथ दरवाजे बंद करने हैं और गुनाहों की तौबा करना है, अल्लाह ताला से दुआ करना है कि अल्लाह ताला उस तौबा को इस्तेखामत अता फरमाए। फिर इंशाल्लाह हम नमाजें पढ़ेंगे, जिक्र अस्कार करेंगे, महफिलों से वाबस्ता होंगे, तो अल्लाह ताला अपना नूर अपने दिल में हमारे दिल में दाखिल फरमाएगा। फिर इंशाल्लाह हम तस्किए खल्क के उस मंजिल पर पहुँच सकेंगे और इंशाल्लाह अल्लाह से दुआ की ये कोर्स हम सबको करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह इसी तरह मैं बात खत्म करता हूँ, अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि जो कुछ कहा गया सुना गया उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए, कहने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमाए, सुनने वाले को भी अमल की तौफीक अता फरमाए, हर दो के अमल में इखलास अता फरमाए। इंशाल्लाह हम अगली इसमें इसी को कंटिन्यू करते हैं और ये समझने की कोशिश करेंगे कि तस्किए खल्क के लिए इश्क रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तज़ीम और तकरीम क्यों ज़रूरी है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क के ज़रिए से, तज़ीम के ज़रिए से, तकरीम के ज़रिए से खल्क की सफाई कैसे होगी, इंशाल्लाह अगली इंशाल्लाह नशिस्त में हम ये बात करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि उसको कबूल फरमाए। वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इन्ना अल्लाह व मलाइकातहु युसल्लून अलैन नबी या अय्युहल लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वअला आलि मुहम्मद बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अलहम्दुलिल्लाह।